अभी तो सफर शुरू किया है, रास्ते में बहुत गड्ढे हैं, इसीलिए हमने थोड़ी कंफर्टेबल गाड़ी ले ली है। I'll be in New York with the gangsters. So a nigga that'll shoot you for a tandem. If my ops just chillin' in the foreign, then my nigga मुड़ते नहीं पची जो फलाई हो गए, टारगेट साढ़े पास काई हो गए, सच्चे खब्बे उत्ते थल्ले केड़े हो के यार चले देखे आना अगे पीछे नी गड्डी च प्ले कर मेरे नी तू गाने एनी ऑब्सेस होगी नी करके परे ना ही नौकरी का शौक ना ही छोकरी की लोड़, आपा जिंदगी में आए सा स्वाद लेने में, नौकरी का शौक ना ही छोकरी की लोड़, आपा जिंदगी फिर भी कुछ नहीं उखाड़ पाए हमारा, जब हमसे भिड़ने कई कई टोलियां निकलती हैं। अजी फिर भी कुछ नहीं कर सके हमारा, जब हमसे भिड़ने कई कई टोलियां निकलती हैं। और पहुंच का अंदाजा यहीं से लगा ले मेरे दोस्त, हमारी दुआ के गुलदस्ते में भी गोली सुनिया ही नहीं मौत मूरे करी राया चलना करो बॉडी जोश ने तेरे माइका छड़दा जट चो बरूद दी स्माइल ना करो कन मक सीकन पर നമുക്ക് കിട്ടിയ ജീവിതം പരിപൂർണമായി ആഘോഷിക്കുക, നമ്മുടെ വിജയങ്ങൾ ആഘോഷിക്കുക, നമ്മുടെ സങ്കടങ്ങൾ ആഘോഷിക്കുക, നമ്മുടെ പരാജയങ്ങൾ ആഘോഷിക്കുക. ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਦੀ ਆ ਫੇਮ ਅੱਜ ਕੱਲ ਆਉਂਦਾ ਏ ਸਟਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨੇਮ ਅੱਜ ਕੱਲ तेरे करके गाने साडे नहीं चल। हमसे पंगा लेना हो तो घर वालों के साइन करवा लियो, हमसे पंगा लेना हो तो पहले घर वालों के साइन करवा लियो, और हमें पीछे छोड़ना तो भूल जा मेरे भाई, तू बराबरी करके दिखा दियो। powerful people come from powerful places. നീയൊക്കെ അരട്ടൗസർ ഇട്ടുണ്ട് അജന്തയിൽ ആദിഭാവം കണ്ടുകൊണ്ട് നടക്കുന്ന ടീമിൽ നമ്മളീ സീം ഇട്ടതാ. നിന്റെയൊക്കെ ഇക്കാനോടൊക്കെ ചോദിച്ചാ അറിയാം. हरियाणा नाम चले जरिया में उठावे तबाही बोले से टहम ना कर दे रहे में बोलेगे Так же нельзя ездить. Братан, блядь, красный наш, зеленый общий, عمليات تم العثور على المركبة المطلوبة في حالة وقوف نهائي موقف رقم 5 والسائق غير موجود. للعلم جميع الدوريات تم العثور على المركبة المطلوبة. अरे हमारे हौसलों की उड़ान आप नहीं समझ पाएंगे, हम वो परिंदे हैं मेरी जान जो पिंजरा भी उड़ा ले जाएंगे। थोड़े शैलियां दा रहिंदा सारा ठाणा लग्गिया नी साडे पिंड बल्लीए Yo, listen up, here's the story about a little guy that lived
എന്താ ഇതിന്റെയൊക്കെ അർത്ഥം? ഏതിന്റെ? ഈ ജീവിതത്തിന്റെ അങ്ങനെ പ്രത്യേകിച്ച് അർത്ഥമൊന്നുമില്ല. ഒരു കെട്ടഴിഞ്ഞ പട്ടം പോലെ അങ്ങനെ പോവാ.